हेलो एवरीवन। आज का अपना टॉपिक है हर्ट साउंड। आज अपन हर्ट साउंड के बारे में डिस्कस करेंगे और हर्ट साउंड के अंदर अपन पढ़ने वाले हैं कि हर्ट साउंड क्या होती है, हर्ट साउंड कैसे प्रोड्यूस होती है, कितने टाइप की होती है और इस हर्ट साउंड से रिलेटेड जो भी कंपटीशन एग्जाम के अंदर जो क्वेश्चन बनते हैं उन सब के बारे में अपन डिटेल में पढ़ने वाले हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अपन बात करेंगे हर्ट साउंड के बारे में कि व्हाट इज द हर्ट साउंड। हर्ट साउंड मतलब एक साउंड है जो कि कहां से प्रोड्यूस हो रही है, हर्ट से। तो इसके अपन अगर डेफिनेशन की बात करें तो हर्ट साउंड इज ए साउंड दैट प्रोड्यूस्ड बाय हार्ट during mechanical activity of heart in each cardiac cycle. This is the definition of heart sound कि हार्ट साउंड क्या होती है। तो हार्ट के अंदर जो भी कार्डियक साइकिल है उस कार्डियक साइकिल के दौरान जो भी मैकेनिकल एक्टिविटी होती है तो उस एक्टिविटी के अंदर हार्ट से एक स्पेशल टाइप की साउंड प्रोड्यूस होती है जिसको अपन बोलते हैं हर्ट साउंड। क्लियर है डेफिनेशन? हर्ट साउंड इज ए साउंड दैट प्रोड्यूस्ड बाय द हार्ट ड्यूरिंग द मैकेनिकल एक्टिविटी ऑफ हार्ट इन ईच कार्डियक साइकिल। प्रत्येक कार्डियक साइकिल जिसका ड्यूरेशन 0.8 सेकंड होता है, इस कार्डियक साइकिल के दौरान हार्ट के अंदर मैकेनिकल एक्टिविटी होती है। उस एक्टिविटी के दौरान हार्ट से जो साउंड प्रोड्यूस होती है जिसको अपन हर्ट साउंड कहते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट पॉइंट है अपना कॉजेज ऑफ हार्ट साउंड। नेक्स्ट पॉइंट है अपना कॉजेज ऑफ हार्ट साउंड, मतलब कि क्या क्या कारण हो सकते हैं हार्ट साउंड प्रोड्यूस होने के। तो नंबर वन अगर अपन बात करें तो नंबर वन कारण है क्लोजर वाल्व ऑफ हार्ट। हार्ट के अंदर जो वॉल्व होते हैं जब वो क्लोज होते हैं तो उस दौरान हार्ट से साउंड प्रोड्यूस होती है। नंबर टू कॉन्ट्रैक्शन ऑफ कार्डियक मसल्स ड्यूरिंग द सिस्टोल। जब हार्ट का कॉन्ट्रैक्शन होता है तो उस दौरान जब कार्डियक मसल्स, हार्ट की मसल्स जब कॉन्ट्रैक्ट होती है उस दौरान भी हार्ट से साउंड प्रोड्यूस हो सकती है। नंबर थर्ड फिलिंग ऑफ ब्लड एट्रियम टू वेंट्रिकल्स। फिलिंग ऑफ ब्लड एट्रियम टू वेंट्रिकल। नेक्स्ट पॉइंट है अपना, नेक्स्ट थर्ड नंबर है कि जब ब्लड एट्रियम से वेंट्रिकल के अंदर फ्लो से आता है तो उस फ्लो के दौरान ब्लड जब रस होता है, रसिंग के दौरान एक साउंड प्रोड्यूस होती है, वो भी एक कारण होता है किसका हर्ट साउंड का। क्लियर है? नेक्स्ट अपन बात टाइप्स ऑफ हर्ट साउंड्स। टाइप्स ऑफ हर्ट साउंड। नंबर वन फर्स्ट हर्ट साउंड is known S1. Number two second heart sound S2. third heart sound S3. fourth heart sound S4. तो टाइप ऑफ हर्ट साउंड कितने टाइप की होती है? 4 टाइप की। फर्स्ट हर्ट साउंड S1, सेकंड हर्ट साउंड S2, थर्ड हर्ट साउंड S3 एंड फोर्थ हर्ट साउंड इज नोन एज S4। अपन एक एक के बारे में अभी बात करेंगे
कि जो S1 है वो कहां से रिलीज होती है, कैसे प्रोड्यूस होती है, कितना इसका टाइम ड्यूरेशन होता है, S2 क्या होती है, S2 कहां से प्रोड्यूस होती है, S3 कैसे प्रोड्यूस होती है और S4। तो अपन वन बाय वन एक एक के बारे में बात करेंगे। तो फर्स्ट सबसे पहले अपन बात करने वाले हैं फर्स्ट हार्ट साउंड, जिसको अपन S1 बोलते हैं। ये जो हार्ट साउंड होती है ये प्रोड्यूस होती है क्लोजर ऑफ क्लोजर ऑफ atrioventricular valve. The S1 sound is produced by during the closure of atrioventricular valve. जब एट्रियम और वेंट्रिकुलर के बीच में जो वॉल्व प्रेजेंट होते हैं ये जब क्लोज होते हैं तो उस कंडीशन के अंदर S1 साउंड क्या होती है, प्रोड्यूस होती है। एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व मतलब यानी कि राइट साइड में होता है उसको अपन बोलते हैं ट्राइकस्पिड वॉल्व, एंड जो लेफ्ट साइड में होता है इसको अपन बोलते हैं बाइकस्पिड वॉल्व, एंड इट इज आल्सो नोन एज द मिट्रल वॉल्व। तो जब बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वॉल्व क्लोज होते हैं उस कंडीशन के अंदर S1 साउंड प्रोड्यूस होती है। सेकंड पॉइंट की अपन बात करते हैं, जो S1 साउंड होती है वो ऑडिएबल होती है और ये इसकी जो इट रिजेंबल स्पोकन वर्ड लाइक लव, इट रिजेंबल स्पोकन वर्ड लाइक लव। अगर आप स्टेथोस्कोप से सुनोगे तो ये जो साउंड है वो किस वर्ड के टाइप की ये साउंड आपको सुनाई देगी, जिसका नाम है लव। दिस इज द लॉन्ग एंड लो पिच साउंड। ये जो साउंड होती है वो कैसे होती है, थोड़ी लंबी होती है और लो पिच साउंड होती है। नेक्स्ट है इसका ड्यूरेशन। नेक्स्ट इसकी अपन बात करते हैं ड्यूरेशन। तो इसका ड्यूरेशन होता है 0.1 to 0.17 सेकेंड। ड्यूरेशन ऑफ द S1 साउंड, ड्यूरेशन ऑफ द लव कितना होता है 0.1 से 0.17 सेकेंड। और ये अपन किससे सुन सकते हैं, स्टेथोस्कोप से। लव साउंड इज हेयर्ड बाय स्टेथोस्कोप। इसका जो टाइम ड्यूरेशन होता है वो होता है 0.1 से 0.17 सेकेंड। ये लॉन्ग एंड लो पिच साउंड होती है और ये किस टाइप के स्पोकन वर्ड की तरह सुनाई देती है, जिसका नाम है लव। ये साउंड प्रोड्यूस होने का कारण क्या है, तो वो है कि क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व, यानी कि बोथ वॉल्व लेफ्ट एंड राइट साइड के कौन कौन से ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल्व जब क्लोज होते हैं तो उस दौरान जो साउंड प्रोड्यूस होती है लव साउंड, उसको अपन फर्स्ट हार्ट साउंड या S1 साउंड बोलते हैं। क्लियर है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं सेकंड हार्ट साउंड, जिसको अपन बोलते हैं S2 साउंड। क्लियर है। S2 साउंड, सेकंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस्ड बाय द क्लोजर ऑफ both सेमीलुनार वॉल्व। सेमीलुनार वॉल्व हार्ट के अंदर कौन से होते हैं, तो नंबर 1 एरोटिक वॉल्व और नंबर 2 पल्मोनरी वॉल्व। क्लियर है। तो S2 साउंड प्रोड्यूस होने का जो कारण है वो मेन कारण क्या है कि जब हार्ट के अंदर पल्मोनरी वॉल्व और एरोटिक वॉल्व जब क्लोज होंगे तो उस एक्टिविटी के दौरान, उस क्लोजिंग के टाइम पे जो हार्ट से साउंड प्रोड्यूस होती है उसको अपन S2 साउंड बोलते हैं या सेकेंड हार्ट साउंड बोलते हैं। क्लियर है। नेक्स्ट अपन इसको भी अपन नॉर्मली किससे सुन सकते हैं, स्टेथोस्कोप से। ठीक है। दिस इज ऑडिएबल बाय द स्टेथोस्कोप। नंबर थर्ड पॉइंट की बात करेंगे कि इट इज स्पोकन वर्ड लाइक डब।
डब। जो हार्ट की सेकंड हार्ट साउंड होती है, जो S2 साउंड होती है, वो सुनने के अंदर कौन से वर्ड, कौन से स्पोकन वर्ड के लाइक अपन को सुनाई देती है? डब। S1 लव और S2 डब। इसके प्रोड्यूस होने का कारण है क्लोजर ऑफ सेमिनुलर वॉल्व, एरोटिक और पल्मोनरी वॉल्व। इसको अपन स्टेथोस्कोप से सुन सकते हैं और ये सुनने में कैसे, कौन से वर्ड की तरह लगती है? डब की तरह। नंबर 4 नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे कि इसका जो टाइम ड्यूरेशन होता है, इसका जो टाइम ड्यूरेशन होता है वो होता है 0.1 to 0.14 सेकेंड। 0.1 to 0.14 सेकेंड। दिस इज द सेकेंड हार्ट साउंड। दिस इज नोन एज द S2 साउंड। इट प्रोड्यूस ड्यू टू द क्लोजर ऑफ सेमिनुलर वॉल्व यानी कि एरोटिक एंड pulmonary valve. It is audible by the heard by the stethoscope. It is spoken word like dub and the time duration of the S2 sound is 0.1 to 0.14 सेकेंड। क्लियर है? नेक्स्ट अपन बात करने वाले हैं थर्ड हार्ट साउंड यानी कि S3 के बारे में। तो थर्ड हार्ट साउंड के जो प्रोड्यूस होने का जो रीजन है, जो कॉज है, वो है रैपिड फिलिंग ऑफ वेंट्रिकल्स। रैपिड फिलिंग ऑफ वेंट्रिकल या रशिंग ऑफ ब्लड एट्रियम टू वेंट्रिकल्स। S3 साउंड का जो प्रोड्यूस होने का जो रीजन है वो है कि जब हार्ट के वाल्व, जब एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व जब ओपन हो जाते हैं तो उस कंडीशन के अंदर ब्लड है जो एट्रियम से वेंट्रिकल में रैपिड स्पीड से वापस क्या हो जाता है, एट्रियम से वेंट्रिकल के अंदर जाता है। तो उस कंडीशन के अंदर एक साउंड प्रोड्यूस होती है, वहां से साउंड प्रोड्यूस होती है जिसको अपन बोलते हैं थर्ड हार्ट साउंड या S3 साउंड। दिस इज द प्रोड्यूस रैपिड फिलिंग ऑफ वेंट्रिकल यानी कि या रशिंग ऑफ ब्लड एट्रियम टू वेंट्रिकल। जब एट्रियम से वेंट्रिकल के अंदर ब्लड स्पीड से आएगा तो उस कंडीशन के अंदर थर्ड हार्ट साउंड यानी कि S3 प्रोड्यूस होगी। क्लियर है? नेक्स्ट अपन बात करते हैं कि जो ये हार्ट साउंड होती है S3, दिस इज द इनऑडिएबल बाय स्टेथोस्कोप। इसको अपन स्टेथोस्कोप से नॉर्मली नहीं सुन सकते हैं। इसको आपको सुनने के लिए या तो माइक्रोफोन लेना पड़ेगा या फोनोग्राफी के थ्रू आप इसको सुन सकते हो या माइक्रोफोन के थ्रू। क्लियर है? ये नॉर्मली स्टेथोस्कोप के द्वारा आप नहीं सुन सकते। क्लियर है? दिस इज नेक्स्ट पॉइंट के अंदर बोलेंगे कि दिस इज द शॉर्ट एंड लो पिच साउंड। शॉर्ट एंड लो पिच साउंड, ये छोटी होती है, इसका जो ड्यूरेशन होता है वो शॉर्ट होता है और ये लो पिच साउंड की साउंड होती है। क्लियर है? नेक्स्ट अपन बात करते हैं इसके ड्यूरेशन के बारे में कि इस साउंड का जो ड्यूरेशन होता है वो होता है 0.07 टू 0.10 सेकेंड। 0.07 टू 0.10 सेकेंड। दिस इज द ड्यूरेशन ऑफ द S3 साउंड। क्लियर है? तो अपन ने पढ़ा कि S3 साउंड का जो ओरिजिन है या जो प्रोड्यूस होती है वो होती है कि रैपिड फिलिंग ऑफ वेंट्रिकल या रशिंग ऑफ ब्लड ड्यूरिंग द ब्लड फ्लो एट्रियम टू वेंट्रिकल। दिस साउंड आर नॉर्मली अनऑडिएबल बाय द स्टेथोस्कोप। ये स्टेथोस्कोप से नहीं सुन सकते। अगर आपको इसको सुनना है तो आपको इसको या तो माइक्रोफोन या फोन कार्डियोग्राफी आपको यूज में लेना पड़ेगा। नेक्स्ट, ये शॉर्ट एंड लो पिच साउंड होती है और इसका जो टाइम ड्यूरेशन होता है वो होता है 0.07 टू 0.10 सेकेंड। क्लियर है? नेक्स्ट अपन बात फोर्थ हार्ट साउंड यानी कि S4 के बारे में। तो नंबर 1, S4 साउंड के प्रोड्यूस होने का जो कारण है वो है एट्रियल मसल्स कॉन्ट्रैक्शन। एट्रियल मसल्स कॉन्ट्रैक्शन ड्यूरिंग द सिस्टोल ऑफ एट्रियम। जब एट्रियम सिस्टोल करेगा, जब एट्रियम कॉन्ट्रैक्शन करेगा तो उसकी मसल्स के अंदर एक
साउंड प्रोड्यूस होगी जिस साउंड को अपन बोलते हैं फोर्थ हार्ट साउंड या S4। क्लियर है? एट्रियल मसल्स कॉन्ट्रैक्शन। नंबर 2 पॉइंट की बात करते हैं। दिस इज द अनऑडिएबल साउंड। अनऑडिएबल साउंड, इस साउंड को आप नॉर्मली एक हेल्दी पर्सन के अंदर स्टेथोस्कोप से नहीं सुन सकते। अगर ये प्रेजेंट है तो कौन सी कंडीशन है? पैथोलॉजिकल। कौन सी कंडीशन है? पैथोलॉजिकल। क्लियर है? नेक्स्ट पॉइंट के अंदर अपन बात करेंगे कि इसका जो टाइम ड्यूरेशन है वो होता है 0.02 to 0.04 सेकेंड। क्लियर है? तो S4 साउंड के बारे में अपन ने क्या पढ़ा कि S4 साउंड के प्रोड्यूस होने का जो कारण है वो है कॉन्ट्रैक्शन ऑफ एट्रियल मसल्स। एट्रियम की, हार्ट की जो एट्रियम है उसकी मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन से जो साउंड प्रोड्यूस होती है उसको अपन S4 साउंड बोलते हैं। नॉर्मली ये इनएडिबल साउंड होती है, इसको अपन नहीं सुन सकते हैं। अगर अपन को S4 साउंड को सुनना है, S4 साउंड को, तो उसको सुनने के लिए अपन यूज में लिया जाता है, उसको बोलते हैं अपन फोनोकार्डियोग्राम। S4 साउंड को नॉर्मली सुनाई नहीं देती है, लेकिन अगर आपको इसको सुनना है तो आपको जिसके थ्रू सुनते हैं उसको अपन बोलते हैं फोनोकार्डियोग्राम, जिसके अंदर आप इसको ग्राफिकल प्रेजेंटेशन के थ्रू आप इसको सुन सकते हैं। नेक्स्ट अपन बात करते हैं कि जो हार्ट साउंड सुनने के लिए जो मेथड यूज में लिए जाते हैं, मेथड ऑफ हार्ट साउंड, कि अगर आपको हार्ट साउंड को सुनना है तो उसके लिए कौन कौन से मेथड यूज में लिए जाते हैं। तो उसके अंदर अपन ने पढ़ा है कि नंबर 1 आप इसको सुनने के लिए, नंबर 1 स्टेथोस्कोप, नंबर 2 माइक्रोफोन, और नंबर 3 ये फोनोकार्डियोग्राम। S1 और S2 साउंड को आप स्टेथोस्कोप के थ्रू सुन सकते हो, S3 साउंड को आप माइक्रोफोन के थ्रू सुनोगे, और S4 साउंड को आपको सुनने के लिए क्या चाहिए? फोनोकार्डियोग्राम, जिसको आप एक ग्राफ के प्रेजेंटेशन के थ्रू इस आवाज को आप सुन सकते हो। क्लियर है? नेक्स्ट पॉइंट है अपना लोकेशन ऑफ हार्ट साउंड, कि अपन चेस्ट के ऊपर स्टेथोस्कोप को कहां पे अपन रखेंगे, कहां उसको प्लेस करेंगे, वहां से अपन को पता चलेगा कि हार्ट साउंड की क्या क्या लोकेशन है। तो अगर अपन ऑल ओवर बात करें कि मान लीजिए ये अपना स्टर्नम बोन है, यहां से रिब्स निकलती है, दिस इज द रिब्स ऑफ हार्ट। दिस इज द रिब्स ऑफ हार्ट। क्लियर है? दिस इज द, ये आपका राइट साइड है, ये आपका लेफ्ट साइड है। क्लियर है? तो सबसे पहले अपन बात करते हैं एरोटिक साउंड। जो हार्ट के अंदर जो एरोटिक साउंड, ये है फर्स्ट इंटरकोस्टल स्पेस। दो रिब्स के बीच में जो स्पेस होता है उसको अपन बोलते हैं इंटरकोस्टल स्पेस। ये है फर्स्ट और ये है सेकेंड। तो इस लोकेशन पे जो आपको साउंड सुनाई देगी, यानी कि राइट साइड के अंदर सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में जो साउंड सुनाई देगी उसको आप बोलते हैं एरोटिक साउंड। क्या बोलते हैं? एरोटिक साउंड। क्लियर है? नेक्स्ट वही लेफ्ट साइड के अंदर जो सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस होता है, वहां पे जो साउंड सुनाई देगी उसको अपन बोलते हैं पल्मोनरी साउंड। पल्मोनरी वाल्व, ये है सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस। यहां पे आपको जो साउंड सुनाई देगी उसका नाम है पल्मोनरी साउंड। क्लियर है? नेक्स्ट जो फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस होता है लेफ्ट साइड के अंदर, वहां पे आपको जो सुनाई देगी उसका नाम है, आप लेफ्ट साइड के अंदर फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में यहां पे, तो यहां पे जो साउंड सुनाई देगी वो होती है ट्राइकस्पिड वॉल्व। यहां पे होता है ट्राइकस्पिड वॉल्व। और जो यहां पे फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस के अंदर मिड क्लेविकल लाइन, यानी कि यहां पे आपकी क्लेविकल बोन है, तो इस जो एमसीएल मतलब मिड क्लेविकुलर लाइन, तो
लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस मिड क्लेविकुलर लाइन, यहां पे जो आपको सुनाई देगी वो होती है मिट्रल वॉल, यहां पे होता है मिट्रल वॉल। क्लियर है? इसको अगर आपको अगर याद रखना है तो आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हो, APTM 2245। दिस इज द निमोनिक ऑफ रिमेंबर ऑफ हार्ट साउंड। तो नंबर 1, आप अगर S1 साउंड है तो वो कहां पे होगी? राइट साइड के अंदर एरोटिक साउंड, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस। और जो पल्मोनरी साउंड है, पल्मोनरी वाल्व है, वो कहां पे होगा? लेफ्ट साइड के अंदर सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस। और ट्राइकस्पिड वाल्व कहां पे होगा? फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस ऑन लेफ्ट साइड। और जो मिट्रल वाल्व होगा वो कहां पे होगा? वो होगा फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस मिड क्लेविकुलर लाइन, और वो भी लेफ्ट साइड के अंदर। तो इसको अपन आपको APTM से याद रख सकते हो। A फॉर एरोटिक, P फॉर पल्मोनरी, T फॉर ट्राइकस्पिड, M फॉर मिट्रल, 2 से सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस, 2 से ये भी सेकंड को इंटरकोस्टल स्पेस, 4 से 4 इंटरकोस्टल स्पेस, और 5 से मिट्रल वॉल्व के लिए 5th इंटरकोस्टल स्पेस। तो ये था अपना नॉर्मली हार्ट साउंड का टॉपिक। थैंक यू, धन्यवाद।